कहाँ की लीची तोड़ो? अरे ठीक है मीना, ये लो टूट गई। तो चलो अब हम इसको घर ले चलते हैं और फिर इसको धोकर अच्छा सा केक बनाएंगे। तो अब मैं इसको धुल देता हूँ। मीना ये लो, ये धुल चुका है, जल्दी से इसके सारे फुकले निकाल दो। अरे राहुल तुम समझो, काम हो गया। ये लो अब मैं बीए निकाल देती हूँ। अब ये तैयार हो चुका है। चलो अब मैं इसके अंदर मलाई भी डाल देती हूँ। अब सारा काम हो चुका है। चलो अब मैं इसको फ्रिज में रख देती हूँ जिससे ये ठंडा हो जाए और खाने में थोड़ा स्वादिष्ट लगे। तो फाइनली ये केक 3 घंटे में बनकर रेडी हो चुका है। अरे राहुल